अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद एहसान रामियन होल्डिंग के प्लेटफॉर्म से आज हम आए हैं कोयटा और DHA कोयटा का आपको विज़िट करवाएंगे। अर्ली बर्ड का पोजेसन आने जा रहा है, तो हमारे साथ हैं तनवीर अहमद काकड़ साहब, जिन्होंने हमें रिसीव किया है कोयटा एयरपोर्ट से। और इनके साथ ही जो हमारे दोस्त हैं लाहौर से आए हुए, उस्मान भाई हैं, हबीब भाई हैं, और भी हमारी गाड़ियों में दोस्त हैं काफ़िले के साथ। तो अभी हम DHA साइड पे जा रहे हैं और शहर से गुज़र रहे हैं, तो साथ साथ मैं तनवीर भाई से पूछता चलूँगा। ये देखें, पहले मैं बताऊँ कि 9 किलोमीटर का रास्ता है यहाँ से DHA कोयटा का शहर से। तो इनसे बातचीत भी करते हैं और आपको आगे डेवलपमेंट भी दिखाएंगे। तो तनवीर भाई, एक तो शुक्रिया आपका, आपने हमें एंटरटेन किया और यहाँ से रिसीव किया, और अभी हम मज़ीद 2 दिन आपको तंग करेंगे। सर बिल्कुल। तो तनवीर भाई बताएं कि DHA कोयटा जो है ये फ्यूचर में आप क्या देख रहे हैं, और जो अर्ली बर्ड का पोजेसन है इसके बारे में थोड़ी सी अपनी बताएं कि क्या अभी बाइंग करनी चाहिए? जो 1 करोड़ 20-25 लाख का प्लॉट है वो कोई 2 करोड़ प्लस में जाएगा अगले 1 साल में? बिल्कुल जाएगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ, हम लोग बिल्कुल ये अभी इस वक्त एयरपोर्ट रोड पे हैं। ठीक है। ये साथ में चिल्तन हाउसिंग स्कीम है, अगर आप दिखा दें। ठीक हो गया। चिल्तन हाउसिंग सोसाइटी है। ओके। यहाँ पे एक कनाल का घर जो है वो 7.5 से 8 करोड़ रुपए का है। अच्छा, 7 से 8 करोड़? 7 से 8 करोड़। ओके। मतलब DHA जो बन रहे हैं वो एक स्मार्ट सिटी बनने जा रहा है। ओके। तो कोयटा, पहले तो कोयटा के जो लोकल लोग थे वो इतने नहीं आ रहे थे, अभी लोकल इन्वेस्टर्स आ रहे हैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लिए जी। तो जो रेट्स बेहतर हुए वो स्पेशली इनकी वजह से हुए कि वो इंटरेस्ट ले रहे हैं जो बलूचिस्तान के लोकल लोग हैं। तो ये जो बाइंग अभी हो रही है लोकल कोयटा के और बलूचिस्तान की बाइंग कर रहे हैं लोग? जी, बलूचिस्तान के लोकल लोग बाइंग कर रहे हैं और रेट्स भी। और ये मतलब मैं जो देख रहा हूँ अगले 1 साल में जी। इसके रेट्स ये नहीं होंगे, इसके रेट्स कोई 10 से 15 मिलियन प्लस होंगे। अच्छा, तो सॉरी तनवीर भाई, मुझे बताएं कि ये जो अभी चिल्तन का आपने जिक्र किया, या जो कोयटा सिटी में जो है यहाँ पे गज के हिसाब से प्रॉपर्टी सेल आउट होती है? फुट के हिसाब से जी। तो उसके हिसाब से जो DHA कोयटा की अभी प्राइस है वो कितना डिफरेंट है? अभी फ्यूचर में कितना फ़र्क आएगा? सर मतलब DHA कोयटा 2000 रुपये पर स्क्वायर फुट चल रहे हैं। अच्छा। और जो बाकी सोसाइटीज़ जैसे मैंने चिल्तन का जिक्र किया, जी, वो आपको 10,000 से 12,000 13,000 रुपये पर स्क्वायर फुट मिलेगा। अच्छा, 10-12,000 स्क्वायर फीट? जी। तो उसके हिसाब से मतलब कि ये तो DHA तो अभी कुछ भी नहीं है उस प्राइस? DHA मतलब यूँ समझ ली कि आपको फ्री मिल रही है। अच्छा, फ्री मिल रहा है। तो जो फैसिलिटीज़ DHA में मिल रही है बाकी पूरे कोयटा में नहीं मिल रही है आपको। तो चले हम आगे आपको मज़ीद तंग करेंगे, ऑन ग्राउंड भी थोड़ा सा दिखाना है सब जो अपने व्यूवर्स हैं। तो क्या अभी बाइंग करनी चाहिए? जो अभी कुछ लोग डरे हुए हैं कि अर्ली बर्ड 3 करोड़ से नीचे आया हुआ है और वो 100 माइनस में चला गया था, तो अब फिर जाके चीज़ें बेहतर हुई हैं, तो क्या अभी बाइंग कर लेनी चाहिए जो 1 करोड़ 10-15-20 लाख का प्लॉट मिलता है? बिल्कुल कर लेनी चाहिए। मैं खुद एज इन्वेस्टर भी काम कर रहा हूँ, एज अ प्रॉपर्टी डीलर भी काम कर रहा हूँ, और एज अ LP भी मैं काम कर रहा हूँ। ओके। तो मेरे ख्याल से ये जो आजकल के रेट से यूँ समझ ले कि आपको फ्री में मिल रहे हैं, और ये टाइम है इन्वेस्टमेंट का, क्योंकि ये आगे हम लोगों को इस रेट्स पे ना मिलेंगे और ना फिर हम। तो आपकी बात ठीक है कि जहाँ पे 12-13,000 14,000 स्क्वायर फीट है और उसकी अगेंस्ट अगर आपको 2,000 पर स्क्वायर फीट जो मिल रही चीज़, वो तो बहुत माइनर सी प्राइस है। माइनर सी प्राइस है। और मैं एक और बात मैं आपको बताता चलूँ कि कोयटा के जो लोकल लोग हैं, जी, मार्च या अप्रैल में जो मौसम थोड़े सा ठीक हो जाए, सिर्फ मौसम का वेट कर रहे हैं लोग, वो काम शुरू भी कर देते हैं। जी। कम से कम 100 घर, जो मुझे पता है मेरे नॉलेज में है, 100 लोग जो है वो घर शुरू करेंगे और यहाँ पे कंस्ट्रक्शन शुरू हो जाएगी। अभी हम सेक्टर A3 का जो नाला बीच में नक्शे के ऊपर नज़र आता है, हम उस साइड पे खड़े हैं। ये देखें, ये DHA खुद बना रहा है कि कल को कोई भी सैलाबी मसला होता है तो उसके जो है ना वो एमरजेंसी के लिए ये DHA खुद बहुत बड़ा जो है ना, नाला तो नहीं हम कह सकते, इसको कनाल कह सकते हैं हम, और ये A3 के सेंटर में से गुजरी है इसकी लोकेशन। मेरे साथ अभी जो है वो दावी साहब हैं और तनवीर काकड़ साहब हैं, उस्मान भाई लाहौर से हैं जो मेरे साथ आए हैं। हमें ये स्पेशल जो है ना वो साइड पे लेके आए हैं विज़िट करवाने के लिए। तो ये ज़ू भी आपको नज़र आ रहा है, अभी हम बाद में इसको भी दिखाएंगे। बेसिकली जो क्वेश्चन आता था वो आता था ये नाले का, कि ये नाला बीच में क्या है, तो ये अभी हमें दावी साहब बताएंगे कि ये जो है चलें काकड़ साहब बताएंगे कि ये जो DHA प्लान कर रहा है ये फ्यूचर के हिसाब से प्लान कर रहा है। तो ज़रा बताएं काकड़ साहब इसके बारे में, ये जो नाला है और इसकी जो लोकेशन, कल को ये लिंक हो जाएगा A3 के साथ? नाला जो है पहले DHA के अंदर से गुजर रहा था। ओके। तो DHA ने सोचा कि इस नाले को बाहर से भी गुजरते हैं। ठीक। और ये नाला नहीं है, ये मतलब यूँ समझ ले कि एक नहर जा रही है पूरी DHA में, ये वो बनाने के लिए DHA में
पानी जो इमरजेंसी जो अगर लैंड स्लाइडिंग होती है कल को कुछ स्लाइडिंग वगैरह, तो ये पूरी डीएचए भी घूमेगी भी और खूबसूरती के लिए ओके नहर होगी पानी की, ठीक है, नाला बनेगा, नाला डाइवर्शन। बेसिकली काकर साहब जो नाले को हम बोलते हैं ना, वो जैसे हम जैसे लाहौर में या आगे पीछे गंदा पानी जिसको हम कहते हैं, वो लोग ये समझ रहे हैं। नहीं, ये गंदा नाले वाले नहीं है, ये ठीक गंदा पानी वाली नहीं है। ओके, गंदा पानी वाली जो है वो बैक साइड पर है, वो ओके, बिल्कुल नहीं है। ये इसमें जो पानी आती है वो बिल्कुल पहाड़ों वाली पानी और बरसाती अच्छा, नाला है। बरसाती नाला जिसको हम कह सकते, कैनाल कह सकते हैं, नाला तो बहुत छोटा होता है, ये कैनाल है बहुत बड़ी। तो ये जो है अभी इसके अपोजिट ये काम हो रहा है, और ये A3 की जो लोकेशन है अभी मज़ीद जो इसकी आगे सड़क बन रही है, और इसके पीछे जो है ये देखें A3 का जो है ना रोड लेवल प्लॉट्स हैं। ये बड़ी खसूसी बात है कि लोग समझते हैं कि पहाड़ों में ऊपर नीचे गहरे प्लॉट होंगे, तो ये आपको नज़र आ रहे हैं, स्ट्रीट पोल भी लग चुके हुए हैं। तो अभी हमने बेसिकली एक साइड से एंट्री दिखाई है कि ये जो है ना काम हो रहा है, ये देखें। और रोड लेवल ये बहुत बड़ी बात होती है कि आप कोयटा जैसे या पहाड़ों जैसे एरिया में आप कहेंगे कि जैसे लाइक इस्लामाबाद में है या पेशावर में है, तो वहाँ पे भी जो चीज़ें ना ऊपर नीचे होती हैं, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल खूबसूरती ये है कि ये रोड लेवल लोकेशन है और लैंड मौजूद है डीएचए के पास, और ये फ्यूचर की बहुत अच्छी जो है ना वो एक सिटी बनने जा रही है, स्मार्ट सिटी कोयटा हम इसको बल्कि डीएचए ने भी नाम दिया हुआ है। तो मज़ीद जो है बताएँ काकर साहब, अर्ली बर्ड जो है इसके बारे में क्या ख्याल है, क्योंकि हम मोस्टली अब काम करेंगे अर्ली बर्ड के ऊपर। इंशाल्लाह देखो, अर्ली बर्ड में पहले भी बता चुका हूँ आपको, मतलब कोयटा में 4,500 फुट आपको कहीं भी इतना सस्ता नहीं मिलेगा जितना ये आपको डीएचए कोयटा में मिल रहा है जी, ठीक है। और दूसरी बात है, जो आज के रेट से वो कल आपको नहीं मिलेंगे। ओके, मतलब 2,200 पर स्क्वायर फुट आपको मिल रहा है, 2,200 रुपये पर स्क्वायर फुट आपको मिल रहा है। ओके, जो आप रास्ते में आ रहे थे, मैंने आपको कोयटा में बताया कि 10,000 से अबव रेट्स चल रहे कनाल के पर स्क्वायर फुट की जो है। ओके, तो ये मैं बिल्कुल यूँ समझ ले कि हम लोग फ्री में ले रहे और टाइम टू इन्वेस्ट है कि आज ही हम इन्वेस्ट करें। यहाँ के ज़मीन आपने देख ली, आप व्यूवर्स को भी दिखा सकते हैं कि ज़मीन किस तरह है, बिल्कुल लेवल ज़मीन है यहाँ पे। और कुछ जो लोगों का सवाल आता है कि जो ज़मीन है वो नीचे से जो है ना वो जिसके कच्ची ज़मीन कहते हैं, दलदल वाली कहते हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन ये आपको ऑन ग्राउंड में दिखा रहा हूँ कि पक्की ज़मीन है, ऐसे कोई जो है ना इसके ऊपर जो है ना कोई दूसरी बात नहीं है जी। भाई, जो लोगों का सवाल है कि ज़मीन कच्ची है, हाँ जी, ज़मीन पक्की नहीं है, मैं यहाँ का रिहायशी हूँ, मेरा घर यहाँ पे बना हुआ है। अभी मैंने एक कनाल का रिसेंटली घर बनाया हुआ है। ओके, रिसेंटली घर बनाया हुआ है, तकरीबन 4,500 फुट कवर्ड एरिया है जो मैंने कंस्ट्रक्शन की है। मैं तकरीबन कोई 70-80 साल से यहाँ पे रह रहा हूँ, इसी ज़मीन पे जहाँ पे डीएचए बन रहा है। ठीक, तो ऐसी कोई सीन नहीं है कि ज़मीन कच्ची है या ये ज़मीन बैठेगी या कोई ऐसी स्टोरी होगी, कोई ऐसा सीन नहीं है। यहाँ पे बिल्डिंग्स भी बने हुए हैं, प्लाजे भी बने हुए हैं और घर भी बने हुए हैं। तो काकर साहब ये बताइए, ये जो पहाड़ हैं इनके पीछे क्या है, क्या कोई डीएचए प्लानिंग कर रहा है या ये इसके पीछे क्या लोकेशन क्या है? ये बिल्कुल कर रहे। ये जो पहाड़ आपको नज़र आ रहे हैं, ये इस पहाड़ के उस तरफ चश्मा हना और ये बाकी जो ज़मीनें हैं वहाँ पे उस तरफ है, वो हम फ्यूचर में फार्म हाउसेस भी उस तरफ है और हमारा जो फेज़ 2 है वो भी उसी तरफ। अच्छा, फेज़ 2 भी इन पहाड़ों, डीएचए जो मेन एंट्रेंस है उसके ऑपोजिट अगर हम अपोजिट हो, ऑपोजिट, और वो शहर के करीब ज़्यादा हो जाएगा, शहर के करीब। वैसे ये भी शहर के करीब है, 5-7 किलोमीटर की ड्राइव है, पता ही नहीं चला, हम तो बातों बातों में इधर पहुंच गए। तो ये जो अभी जू भी है ऑपरेशनल और A3 का पार्क भी जो है वो सेंट्रलाइज बनता है, 2-3 सेक्टर्स का बनता है। तो व्यूअर्स अभी हम मज़ीद आपको कुछ वीडियोज़ में अपडेट करेंगे और काकड़ साहब और बाकी दावी साहब और बाकी दोस्तों के भी जो है ना व्यूज़ लेंगे। ये बेसिकली ऑन ग्राउंड आने का मकसद ये था कि जो लोगों के क्वेश्चन आते हैं वो ज़रा अपनी आंखों से देख लें कि हम ऑन ग्राउंड और एक्चुअल लोकेशन पे खड़े हैं। और ये देखें, ये डीएचए कोयटा का ऑफिस है, मेन एड्रेस है। तो व्यूअर्स अभी हम A3 के जो है ना मेन रोड जो बने हुए हैं ऑन ग्राउंड लोकेशन, मुझे तो ऐसे लग रहा है जैसे मैं डीएचए लाहौर के किसी फेज़ का व्यू दिखा रहा हूँ, 7 कह लें या फेज़ 9 कह लें। देखिए रोड लेवल प्लॉट्स हैं, कोई इसमें कोई जो है ना वो खड्डे नहीं है, जो गहरे नहीं है। ये देखिए सारे जो है ना जैसे आपको डीएचए लाहौर में कंस्ट्रक्शन होती नज़र आ रही है, स्ट्रीट पूल भी वैसे ही हैं, डीपी भी वही हैं। तो ये बहुत एक खुशाइन बात है कि अगर आप इन्वेस्टमेंट अभी करते हैं तो 2 से 3 साल तो बहुत ज़्यादा है, मैक्सिमम आपको अगले 8-10 महीनों के अंदर ही कम अज़ कम कोई 8-10 मिलियन का रिटर्न मिल रहा होगा। ऐसे ही है। तो काकर साहब ये अभी A3 में हम खड़े हैं, यहाँ पे ये A3 में खड़े हैं, ये स्ट्रीट नंबर 105 है। ओके, ठीक है, ये आपको नज़र आ रहा है, सेवरेज कंप्लीट है, ठीक है, और आपकी बिजली कंप्लीट है, जो अंडरग्राउंड है
ठीक जी। है, इलेक्ट्रिसिटी जी जी। और स्ट्रीट लाइट्स वगैरह सारे लगे हुए। जो कमी है वो एक चीज़ है, जो हम यहाँ आके घर बनाना शुरू कर दें। तो उसके बाद कमी आपकी अगले 2-4 महीने बाद पूरी भी हो जाएगी। घर यहाँ पे जितने तेज़ी से बनेंगे और होप्स हो कि डीएचए को ऐसा यहाँ पे मेला भी लगाएगा हर महीने के अंदर, कोई ऐसा मतलब लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए। बिल्कुल। तो ये जो जू है ये ऑपरेशनल है यहाँ पे? ये ऑपरेशनल है बिल्कुल। अभी भी आप देख सकते हैं जी, गाड़ियाँ खड़ी है, जी। लोग आ रहे हैं और यहाँ पे विजिट कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे जू पे। तो व्यूअर्स इंशाल्लाह हम आपको मज़ीद अपडेट करते हैं। ये बेसिकली ऑन ग्राउंड दिखाने का मकसद बिल्कुल एक मैं साइड पे खड़ा हूँ मेन रोड से हट के अंदर वाली गलियों में जाके, कि जो लोग समझते हैं कि यार ये कोयटा कैसा फ्यूचर में रहेगा, उनको मेरे ख्याल से अब इससे बेहतर जो है ना गाइडलाइन कहीं से नहीं मिलेगी। अगर मज़ीद उनके जहन में कोई क्वेश्चन हो। भाई कोयटा में एक चीज़ अगर आप जी, जी। व्यूअर्स को थोड़ा कैमरा जी, जी। घुमा के दिखा दे, जी जी। बिल्कुल आपके चारों तरफ पहाड़ नजर आ रहे हैं। हाँ बिल्कुल ऐसे ही। कोयटा की जो बेस्ट व्यू है जी। वो ये डीएचए कोयटा है। तो इसमें मेरे ख्याल से वो काका साहब कहते हैं स्नोफॉल भी होती है यहाँ पे? स्नोफॉल भी होती है बिल्कुल। अच्छा, ये तो बहुत अच्छी बात है। तो खैर इंशाल्लाह अभी हम कुछ दोस्तों के साथ विजिट पे हैं और अगली कुछ वीडियो आपके साथ मज़ीद शेयर करते हैं। आपके जहन में क्वेश्चन हो, अर्ली बर्ड में बाइंग सेलिंग करनी हो, तो आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।